बदमाशी शुरू की है मैंने। पहला बंदे ही नहीं मिल रहा टपकाने के लिए। इलाके में नाम बनाने के लिए 2-4 को तो जाया करना ही पड़ेगा। ये जो जल्लाद की तरह कैमरामैन मेरे इर्द गिर्द घूमता रहता है ना, मुझे लगता है सबसे पहला इसी का काम तमाम करना पड़ेगा। अभी मैं एक्टिंग करता हूँ मासूम बनने की। जब ये सो जाएगा ना, इसके मुंह पे तकिया रख के ना इसको फारग कर देंगे। आज बहुत तमाशे देख लिए मैंने, अब दुनिया मुझे कैसी बाई के नाम से जानेगी।